ये है एडगियर फेशियल। अभी ये पैकेट से खोल के अभी कैसे पहनना मैं आपको दिखाता हूँ। पहले ये इलास्टिक बैंड, ये एडगियर को थोड़ा उल्टा करके इलास्टिक बैंड को एडजस्टेबल साइज अपन सिर को कितने चाहिए उतना एडजस्टेबल करके टाई कर लेना। टाई हो गया। अभी ये सीधा करके पहनना। ऐसा हेड को और इलास्टिक बैंड को थोड़ा पीछे खींच के हेड को पहनना। हेडगियर फेशियल हाउ टू वेयर हो गया।